हेलो गाइस, वेलकम टू भूमि किड्स प्ले। आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो है हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो। आज हम करने वाले हैं कॉफ़ी सेट की अनबॉक्सिंग। तो हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, ये है हमारा कॉफ़ी सेट। आज हम करने वाले हैं इसकी अनबॉक्सिंग। ये मैं मार्केट से लाई हूँ ओनली 99 रुपीज़ में, और ये काफ़ी अच्छा है और मुझे काफ़ी प्यारा लगा, इसलिए मैंने इसे परचेज़ कर लिया। और इसकी जो डिज़ाइन है ये भी काफ़ी अच्छी है। हम इसे ओपन करते हैं। लेट्स स्टार्ट। तो देखिए गाइस, हमने इसे ओपन कर लिया है। जी, इस पे एक और प्लेट है, तो हम इसे भी ओपन कर लेते हैं। ये है हमारा टी कप सेट, और ये है स्नीकर्स। इसमें हम रखते हैं शुगर, इसमें रखते हैं शुगर फ्री, और जिसको शुगर होता है वो इसमें शुगर फ्री ले सकता है। और इसकी जो ये डिज़ाइन है वो काफ़ी प्यारी है, और ये इस पर स्टिकर भी लगे हुए हैं कॉफ़ी के। तो अब हम एक एक करके सारी चीज़ों को देखेंगे। और ये है जग, जिससे हम सब्जी सर्व करते हैं, इससे हम टी रखते हैं। और ये है प्लेट्स, इसमें हम स्नैक्स रख सकते हैं। और ये है कप्स, इसमें हम डालते हैं टी। और हमारा लास्ट सामान है ये स्पून, जो कि काफ़ी अच्छी है। ये जो स्पून है इसकी डिज़ाइन काफ़ी प्यारी है, और ये मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं। ये हमें स्नैक्स खाने के लिए है स्पून्स। सो गाइस, ये था हमारा कॉफ़ी कप सेट। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।